हेलो एवरीवन, अगर आपको खांसी की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है या फिर आपको ब्रोंकाइटिस है, आपको अपने आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अगर इन्फ्लेमेशन हो गया है, मतलब बहुत ज़्यादा सूजन आ गई है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा म्यूकस जमा हो गया है, बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा है आपको खांसी के समय कि इतना ज़्यादा वहाँ पे कफ बना हुआ है कि वो कफ वहीं पे ही जमा हुआ है, उसकी आवाज़ गरड़ गरड़ की आवाज़ आ रही है पर लेकिन वो बाहर नहीं आता है। ऐसी अगर आपको प्रॉब्लम महसूस हो रही है, वो शाम के समय आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है खाँसी की वजह से, या फिर रात को आपको उठना पड़ता है 3-4 बजे के आस-पास आपको उठना पड़ रहा है खाँसी करने के लिए और इतना ज़्यादा आपको तकलीफ हो रही है कि आपको पसीना तक आ रहा है, उसकी वजह से कोल्ड स्वेट हो रहा है, तो आप एंटीमोनियम टार्ट 30 की 2-2 बूँद सुबह-शाम ले सकते हैं, उससे बहुत जल्दी आराम महसूस होगा। थैंक यू।